तो अब इनका पैर दर्द हो रहा है और ये कह रही है मेरे लिए हेलीकॉप्टर मंगवा दीजिए सर। ठीक है, तो बच्चे जो है हमारे यहाँ पे हमेशा कितने करोड़ की वैल्यू रखते हैं? कितने करोड़ की वैल्यू रखते हैं? कितना करोड़ कमाना है जीवन में? 1 करोड़। तुमको कितना कमाना है? इनफाइनाइट। इनफाइनाइट, ठीक है, कोचिंग का भी नाम है। तुमको कितना कमाना है? कितना पैसा कमाना है? 10 रुपये? बस 1 ही करोड़ कमाओगी? अंशिका तुमको देखो, ये अपने पापा के पैसे पे जिंदा रहेगी। वो देखो उसको हटा रही है। कितना? किशु भाई तुमको कितना कमाना है? ये ना क्या करेंगे, अपने पापा से पैसा लेंगे और बैठ के मोबाइल चलाएंगे दिन भर, बस इतना ही कमाएंगे।